हाँ जी किसान वीरो सारिਆਂ ਦਾ ਸਵਾਗਤ ਹੈ ਜੀ ਆਪਣੇ ਚੈਨਲ ਵਿੱਚ। ਆਪਣੇ ਚੈਨਲ ਨੂੰ ਕਰ ਲਓ ਸਬਸਕ੍ਰਾਈਬ ਤੇ ਨਾਲ ਦਿੱਤੇ ਗਏ ਘੰਟੇ ਦੇ ਬਟਨ ਪਰ ਕਲਿੱਕ ਕਰ ਲਓ ਜੀ ਤਾਂ ਕਿ ਨਵੇਂ ਵੀਡੀਓ ਦਾ ਨੋਟੀਫਿਕੇਸ਼ਨ ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਤੁਹਾਡੇ ਫੋਨ ਵਿੱਚ ਹੋਵੇ। ਤੇ ਜੀ ਆਪਣਾ ਹੈਲਪ ਨੰਬਰ ਕਰੋ ਨੋਟ 9041125422। ਜੇਕਰ ਤੁਸੀਂ ਕੋਈ ਵੀ ਮਸ਼ੀਨਰੀ ਜਾਂ ਖੇਤ ਕੋਈ ਵੀ ਸਮਾਨ ਸੇਲ ਕਰਨਾ ਹੋਵੇ ਤਾਂ ਉਸ ਦੀਆਂ 2-4 ਫੋਟੋਆਂ ਤੇ ਉਸ ਬਾਰੇ ਮਨ ਦੀ ਜਾਣਕਾਰੀ ਸਾਨੂੰ ਸਾਡੇ ਇਸ ਨੰਬਰ ਤੇ WhatsApp ਕਰ ਸਕਦੇ ਹੋ ਤੇ ਇਹ ਨੰਬਰ ਓਨਲੀ WhatsApp ਲਈ ਹੈ। Subscribe now and press the bell icon. ਗਹੀਰ 930 2020 ਮਾਡਲ ਕਮੈਨ ਤੇ 5 ਮਾਡਲ ਦਾ ਪੇਟੀਬੰਦ ਇੰਜਨ ਰੱਖਿਆ ਹੋਇਆ ਕਮੈਨ ਦੇ ਉੱਪਰ। ਇਹ ਕਮੈਨ ਨਾਭਾ ਏਰੀਆ ਦੇ ਵਿੱਚ ਖੜੀ ਹੈ ਤੇ ਸਿਰਫ 100 ਕਿੱਲਾ ਵੱਡਾ ਹੈ, ਉਹ ਵੀ ਲੋਕਲ ਚੱਲੀ ਹੈ। ਤੇ ਬਾਈ ਵੱਲੋਂ ਇਸ ਕਮੈਨ ਦਾ ਪ੍ਰਾਈਸ ਰੱਖਿਆ ਗਿਆ 17,50,000। ਬਾਕੀ ਮੌਕੇ ਤੇ ਲੈਸ ਹੋ ਜਾਵੇਗਾ। ਕੰਪਨੀ ਟੂਲ ਕਿਟ ਨਾਲ ਹੈ ਤੇ ਮਾਲਕ ਵੀਰ ਦਾ ਕੰਟੈਕਟ ਨੰਬਰ 7307 34022 7307 34022। विशाल 435 2019 मॉडल कंबाइन है तो 90-95 पैसे कमैन की कंडीशन पी है, लोकल चली हुई है तो हरियाणा नंबर है। यह कमैन सिरसा हरियाणा के खड़े तो मालक वीर वालों इस कमैन का प्राइस रखा गया 22,35,000। बाकी मौके पर लैस हो जाएगा। मालक वीर का कंटैक्ट नंबर जो कि स्क्रीन के उपर शो है, तुम इस नंबर पर कॉल करके मालक वीर का कंबाइन खरीद सकते हो। स्टैंडर्ड 513 14 मॉडल कंबाइन है तो जॉन डीयर LT 2002 मॉडल है। यह जिला फरीदकोट तो पिंड मोड़ विच खड़े ने दोनों सैट तो बाई वालों दोनों का प्राइस रखा गया 9,50,000। बाकी मौके पर लैस हो जाएगा। गुड कंडीशन में कमैन खड़ी है तो गुड कंडीशन में ट्रैक्टर है। मालक वीर वालों कमैन ते ट्रैक्टर की फुल गारंटी दी जा रही है। मालक वीर का कंटैक्ट नंबर 94,654 10,050 94,654 10,050। तुसी इस नंबर पर कॉल करके मालक वीर तो कंबाइन खरीद सकते हो। हीरा 985 2018 मॉडल कंबाइन है। 90 पैसे कमैन की कंडीशन पे तो 90 पैसे कमैन के नाल टायर ने। पंजाब नंबर कमैन है, पेटीबंद इंजन के नाल है। यह कमैन गोइंदवाल डिस्ट्रिक्ट तरनताਰਨ ਦੇ खड़ी है। तो बाई वालों इस कमैन का प्राइस रखा गया 17,75,000। बाकी मौके पर लैस हो जाएगा। मालक वीर का कंटैक्ट नंबर 98,152 31,281 98,152 31,281। तुसी इस नंबर पर कॉल करके मालक वीर तो कंबाइन खरीद सकते हो। MS 985 2009 मॉडल कंबाइन है तो PB नंबर है, लोकल चली हुई है। सारी कंबाइन द्वारा तंग किया है। फ्रंट टायर कंबाइन के 60 पैसे तो बैक 95 पैसे। यह कंबाइन समाणा एरिया के खड़ी है तो मालक वीर वालों इस कंबाइन का प्राइस रखा गया 8,15,000। बाकी मौके पर लैस हो जाएगा। मालक वीर का कंटैक्ट नंबर 98,550 33,765 98,550 33,765। तुसी इस नंबर पर कॉल करके मालक वीर तो कंबाइन खरीद सकते हो। एस्कॉर्ट 325 1992 मॉडल ट्रैक्टर है तो टायर बिल्कुल नवे ट्रैक्टर के सारे। मालक वीर वालों इंजन गेयर की फुल गारंटी दी जा रही है तो ट्रैक्टर डब वाली एरिया के खड़े तो मालक वीर वालों इस ट्रैक्टर का प्राइस रखा गया 1 लाख। बाकी मौके पर लैस हो जाएगा। हरियाणा नंबर ट्रैक्टर है। मालक वीर का कंटैक्ट नंबर 97,297 085 20 97,297 085 20। तुसी इस नंबर पर कॉल करके मालक वीर का ट्रैक्टर खरीद सकते हो। तो जी अपने चैनल को कर लो सबसक्राइब तो वीडियो लाइक तो शेयर जरूर कर दिया करो जी। धन्यवाद। Subscribe now and press the bell icon.